एक छोटे से बगीचे में एक कैट, पैरट और स्पैरो रहते थे। तीनों की दोस्ती बहुत गहरी थी। हर सुबह पैरट गाना गाता, स्पैरो नाचती और कैट मुस्कुराती। एक दिन तूफान आया, स्पैरो का घोंसला टूट गया। पैरट ने अपने पंखों से उसे बचाया और कैट ने रात भर उसे अपनी गोद में गर्म रखा। अगली सुबह सूरज निकला, तीनों फिर साथ बैठे। कैट बोली, सच्ची दोस्ती वही है जो मुश्किल में साथ दे। मॉरल: दोस्ती जात या रूप नहीं देखती, बस दिल देखती है।